Hello and very good morning, dear students. Welcome to maths class. Hope you all are fine and doing well. Yesterday we discussed two questions of exercise 6.3. That were addition of the decimals and subtraction of the decimals. Hope those two questions are clear to you, all the parts. Now let's discuss question number 3, which is a word problem. So what is question number 3? Well, we deposit 1000 rupees on Monday, rupees 110.90 on Tuesday, and rupees 2745 on Wednesday. What is the total amount of money that Ranbir deposit in these 3 days? Ranbir ne Monday ko 1000 rupees bank mein deposit kiye, Tuesday ko 110 rupees 90 paise bank mein deposit kiye, aur Wednesday ko 2745 rupees bank mein deposit kiye. तो टोटल कितना अमाउंट ऑफ मनी उसने 3 डेज में डिपॉजिट किया वो हमने कैलकुलेट करना है. टोटल अमाउंट ऑफ मनी कैसे निकलेगा? तीनों डेज के डिपॉजिटेड मनी को ऐड करके. वी ऐड द टोटल डिपॉजिटेड मनी बाय रणवीर इन 3 डेज. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स डिस्कस द सॉल्यूशन. अमाउंट डिपॉजिटेड बाय रणवीर ऑन मंडे 1000 रुपीज ही डिपॉजिटेड ऑन मंडे. ऑन ट्यूजडे 110 रुपीज 90 पैसे. Yeah, we can say 110.90 rupees. So 110 rupees 90 paise on Tuesday, on Wednesday 2475 rupees. In tino days mein itna itna amount usne deposit kiya. Ab yahan dekhiye, yahan par decimal point ke baad do digit hain, means rupees aur 110 rupees and 90 paise. Yahan pe dono ke paas decimal point aur uske aage digit nahi hai. Addition ka rule hota hai. मैंने आपको कल भी बताया और पहले जब डिस्कशन किया तब भी बताया था कि वी हैव टू कन्वर्ट अ गिवन डेसिमल इन लाइव डेसिमल्स. तो हमें लाइव डेसिमल में कन्वर्ट करना है. जितना मैक्सिमम डेसिमल पॉइंट के बाद जितनी डिजिट्स मैक्सिमम होंगी उतनी ही बाकी सारे डेसिमल्स में भी होंगी. सो यहाँ पे दो डिजिट्स है. 90 पैसे मीन्स 110 रुपीज 90 पैसे. सो वी हैव 9 एंड 0. यहाँ पर नहीं है कुछ भी और यहाँ पर भी कुछ नहीं. सो इन्हें भी हमने अप टू 2 डेसिमल प्लेसेस बनाना है. So 1000 up to 2 decimal places will be, first we'll add point 1000 point 0 and 0. अब ये बन गया 1000.00 means 1000 rupees and 0 paise. 110 rupees 90 paise as it is and 2745 rupees. We don't have any digit in paise here, so we'll add 2 zeros. 2745.00. So now all the 3 decimals are converted into like decimals. अब like decimals को convert कर दिए. अब हम इन्हें add कर सकते हैं. Total amount deposited by Ranbir equal 1000.00, 110.90 and 2745.00. So 1000.00 will write as it is. अब in 110.90 we don't have 1000 digit. यहाँ पे 1000 वाला digit नहीं है. यहाँ पे कुछ नहीं आया. 100 के नीचे बना गया, 10 के नीचे बना गया और 1 के नीचे 0 और यहाँ पर 1/10 के नीचे 9 यहाँ पर था, ऊपर 0 था तो 0 आया या 9 और यहाँ पर 0. As it is हमने accordingly set कर लिए हैं digits. 2745, 1000 में 2, 100 में 7, 10 में 4 और 1 में 5 और 1/10 और 1/100 में 00 as it is आ गया. जब ऐड किया 000 ऐड होकर 0 हुआ. 0 प्लस 9 प्लस 0 9, 0 प्लस 0 प्लस 5 5, 1 प्लस 4 5, 1 प्लस 7 8 और 1 प्लस 2 3. सो आंसर विल बी 3855.90, 3855 रुपीस 90 पैसे. अमाउंट डिपॉजिटेड बाय रणवीर इन 3 डेज. टोटल अमाउंट 3855.90 रणवीर ने डिपॉजिट किया 3 दिनों. Now let's discuss question number 4, which is also a word problem. So what is question number 4? Shilpi purchased 5.25 meter clothes for her salwar, 3.6 meter clothes for kameez and 2 meter clothes for dupatta. Shilpi ne 5.25 meter clothes salwar ke liye kharida, 3.6 meter clothes kameez ke liye kharida aur 2 meter cloth dupatta ke liye kharida. Find the total length of cloth purchased by Shilpi. तो टोटल उसने कितना क्लॉथ खरीदा, कितनी टोटल लेंथ खरीदी क्लॉथ की, वो हमने फाइंड आउट करनी है. सो व्हाट वी विल डू इज वी विल ऐड द 3 अमाउंट ऑफ लेंथ व्हिच शी हैज बॉट फॉर सलवार कमीज एंड दुपट्टा. हम तीनों लेंथ्स को ऐड करेंगे
सो फर्स्ट ही विल राइट शिल बी परचेज क्लोथ फॉर सलवार इक्वल 5.25 मीटर, सलवार के लिए 5.25 मीटर, कमीज के लिए 3.6 मीटर और दुपट्टा के लिए 2 मीटर. यू कैन सी दैट हियर वी हैव डिजिट अप टू 2 डेसिमल प्लेसेस. 5.25 में 2 डेसिमल प्लेसेस तक डिजिट गिवन है 2 और 5, 3.6 में 1 डेसिमल प्लेस तक 3.6 गिवन है 0.6 और 2 मीटर में डेसिमल प्लेस नहीं है. सो एडिशन का हमारा रूल है कि हमें अनलाइक डेसिमल्स को लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना है. तो यहां मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट डेसिमल पॉइंट के बाद कितनी है 2, वी हैव 2 डिजिट्स. सो हियर आल्सो वी मेक इन बोथ द नंबर्स वी मेक 2 डिजिट अप टू डेसिमल प्लेसेस. सो 5.25 मीटर तो एज इट इज ऐसे याद है. अब 3.6 मीटर में हमें यहां पे 1 डेसिमल प्लेस गिवन है, हमने 2 बना दिए तो 3.60 मीटर लिख दिया हमने. We got 2 decimal places. Now, in 2 meter, we have to make 2 decimal places, but we have no decimal place. So, we write 0.00. We'll get 2.00 meter. Ab, tino ki digit hamare 2 decimal places tak ho gayi. Like decimals ho gaye, so we can add that. Total length of cloth purchased by Shilpi. Total kitni usne length kharidi cloth ki? 5.25 plus 3.6 plus 2.00. So, 5.25. यूनिट प्लेस नीचे यूनिट वाले 5, 3 और 2, 5 प्लस 3 प्लस 2, 1/10 वाले नीचे 1/10 वाले 2, 6 और 0 और 1/100 नीचे 1/100 वाले 5, 0 और 0. 5.25, 3.60 एंड 2.00. 5 प्लस 0 प्लस 0 इज 5, 2 प्लस 6 प्लस 0 इज 8, 5 प्लस 3 प्लस 2 इज 10. सो वी विल गेट द आंसर 10.85 मीटर. शिल्पी परचेज टोटल लेंथ ऑफ क्लोथ विच इज इक्वल टू 10.85 मीटर. तीनों चीजों के लिए उसने 10.85 मीटर क्लॉथ परचेज किया. सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 4, नोट इट डाउन. आफ्टर क्वेश्चन नंबर 3 एंड क्वेश्चन नंबर 4, लेट्स डिस्कस क्वेश्चन नंबर 5. सो व्हाट इज क्वेश्चन नंबर 5? रवि परचेज 50 केजी ऑफ राइस, 2.75 केजी ऑफ शुगर एंड 3.2 केजी ऑफ दाल. रवि ने 50 केजी राइस खरीदे, 2.75 केजी उसने शुगर खरीदी और 3.2 केजी उसने दाल खरीदी. What is the total weight of items bought by Ravi? So we have to find out the total weight of the given three items, that is bought by Ravi. Total तीनों items का हमने weight निकालना है कि कितना weight उसने, कितने kg तीनों चीजें मिलाकर खरीदी. So what we do is we'll add the three values. We'll add amount of rice, we'll add amount of sugar and then amount of dal. So Ravi purchased rice for 50 kg. उसने 50 kg rice खरीदे. Sugar 2.75 kg and दाल 3.2 kg. सेम जैसे अब तक हम करते आए हैं, पहले इन्हें हमें लाइक डेसिमल में बदलना है. इन 2.75 वी हैव डिजिट्स अप टू 2 डेसिमल प्लेसेस 0.75. इन 3.2 वी हैव 1 डेसिमल प्लेस 3.2 एंड इन 50 kg वी डोंट हैव एनी डेसिमल प्लेस. सो वी हैव टू कन्वर्ट ऑल द 3 डिजिट अप टू 2 डेसिमल प्लेसेस टू मेक देम लाइक डेसिमल. सो 2.75 तो एज इट इज लिख दी, 3.2 को हमने 2 डेसिमल प्लेसेस बनाना था, सो वी लैंड 0, इट विल बिकम 3.20, तो 2 डेसिमल प्लेसेस तक हो गई वो. एंड फॉर 50 केजी फर्स्ट वी लैंड डेसिमल पॉइंट, पहले हमने डेसिमल पॉइंट लगाया क्योंकि यहां पे नहीं था, उसके बाद वी लैंड 2 जीरोस, तो ये भी आपको 2 डेसिमल प्लेसेस हो गया 50.00. नाउ वी कैन ऐड द थ्री वैल्यूज. सो टोटल वेट ऑफ आइटम्स बॉट बाय रवि, टोटल वेट निकालना है 50.00 केजी प्लस 2.75 केजी प्लस 3.20 केजी. अब लाइक डेसिमल्स में है, वी कैन इजीली ऐड दैट 50.00, 2.75, 3.20. 0 प्लस 5 प्लस 0 गिव्स 5, 0 प्लस 7 प्लस 2 गिव्स 9, 0 प्लस 2 प्लस 3 गिव्स 5 एंड 5 विल कम एज इट इज. 2.75 और 3.20 में 10 डिजिट नहीं है. So answer will be 55.95 kg. When we'll add the three values, we'll get the total weight of items bought by Ravi. And value will be 55.95 kg. So this is question number 5. Note it down. Students, that's all for today. Today, we discussed three word problems, that is question number 3, 4 and 5 of exercise 6.3. Hope these three questions are clear to you. Note it down these questions in your register carefully. And if you have any problem related to explanation, ask it without any hesitation.
You can ask your problems anytime. Tomorrow we'll continue with question number 6. Till then, thank you and have a nice day.